Assalamualaikum. My name is Asim Jamil and today my presentation topic of SCP-3 is percussion of respiratory system. तो respiratory system में जो है different जो है patterns होते हैं, methods होते हैं percussion करने के लिए respiratory system में. तो इसमें जो है first हम इसमें चेक करेंगे tenderness. तो tenderness चेक करने से पहले जो है मैं पेशेंट से अपना कंसल्ट करूँगा. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम आसिम है. तो मैं आपको जो है फिजिकली जो एग्जामिन करना चाह रहा हूँ आपकी रिस्पायरेटरी सिस्टम को. तो क्या मैं आपको फिजिकली टच कर सकता हूँ? जी बिल्कुल. ठीक है. तो ठीक है. इसमें जो है फर्स्ट मैं पेशेंट की चेक करूँगा टेंडरनेस. तो टेंडरनेस में जो है पहले चेक करेंगे इसकी क्रेपिटेशन क्या है. तो क्रेपिटेशन को चेक करने के लिए ये है कि पहले जो है पेशेंट की बॉडी को टच करेंगे. तो ये मैं अभी आपको पेन फील होगा? नहीं. अच्छा. तो ये मैंने अभी पेशेंट को देखा है कि टेंडरनेस नहीं है, तो इस वजह से पेशेंट को पेन वगैरह फील नहीं हो रहा क्योंकि ये नॉर्मल पेशेंट है. तो क्रेपिटेशन को आगे चेक करने के लिए जो कुछ है पिन पॉइंट भी होते हैं. तो पिन पॉइंट जो है वो इस तरह से है कि इस तरह के पेन हो रहा है आपको? अच्छा. तो ये मैंने पेशेंट ये है नॉर्मल है मेरे पेशेंट, तो इस वजह से ना इनको क्रेपिटेशन नहीं है, टेंडरनेस नहीं है. तो इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट जो टॉपिक आ जाएगा वो आ जाएगा ट्रैकिया. तो ट्रैकिया में जो है 3 मेथड्स होते हैं ट्रैकिया को जो है चेक करने के लिए. तो इसमें 1 फिंगर मेथड होता है. 1 फिंगर मेथड में जो है हम अपनी इंडेक्स फिंगर जो है उसको यूज़ करते हुए ट्रैकिया के जो सुप्रास्टर्नल नॉच है उस पर प्रेस करेंगे और चेक करेंगे ट्रैकिया की जो पोजीशन है. तो इसमें जो नॉर्मल जो होगी ट्रैकिया वो राइट साइड पे होगी. तो ये इंडेक्स फिंगर के जरिए जो पेशेंट की ट्रैकिया को चेक करेंगे वो इस तरह होगा. ये मेथड था ट्रैकिंग की पोजीशन को जो है फर्स्ट फिंगर मेथड के अंदर. इसके बाद आ जाएगा हमारे पास सेकंड फिंगर मेथड. तो जो सेकंड फिंगर मेथड है उसमें जो है 2 फिंगर यूज़ होती हैं, मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर. तो इसमें जो है डिस्टेंस चेक करते हैं जो लेफ्ट एंड राइट ट्रैकिया के जो है स्टर्नोमेस्टाइड मसल्स के दरमियान. तो ये हम इस तरह चेक करते हैं. ये था हमारा 2 फिंगर मेथड. इसके बाद है हमारे पास 3 फिंगर मेथड. तो इसमें जो 3 फिंगर मेथड के अंदर हम 3 फिंगर यूज़ करते हैं और इसमें जो है अपना डिस्टेंस चेक करते हैं बिटवीन जो है लेफ्ट जो मिडिल फिंगर है उसको हम जो है ट्रैकिया पे प्रेस करते हैं और जो डिस्टेंस है बिटवीन लेफ्ट एंड राइट उसको हम चेक करते हैं स्टर्नोमेस्टाइड क्लैरिफिकेशन. तो ये हम इस तरह चेक करते हैं. ये था हमारे पास 3 फिंगर मेथड. इसके बाद हमारे पास आ जाएगा एपिसिस ऑफ बीट. एपिसिस ऑफ बीट में जो है पेशेंट को हम कहेंगे कि वो बैठे. तो आप जरा बैठिए. अच्छा. तो एपिसिस ऑफ बीट जो है उसको चेक करने के लिए ये है कि हम पेशेंट के जो है ट्रेपेजियस अपर ट्रेपेजियस मसल्स पे जो है अपने पाम्स को रखेंगे और जो हमारी फिंगर्स होगी वो उसके स्टर्नोक्लेनिकल फोसा के अंदर होंगी, मसल्स के अंदर. अच्छा. तो ये हमने पेशेंट के जो है अपर ट्रेपेजियस पे हैंड्स रखे हैं और पेशेंट को कहेंगे कि वो इंस्पायर करें. आप सांस ले लें. जैसे कि अभी ये पेशेंट ये जो है एपिसिस और बीट में हमने चेक किया कि पेशेंट जब इंस्पायर कर रहा है और एक्सपायर कर रहा है इसके दरमियान जो है हमारे दोनों जो हैंड्स जो फिंगर्स हैं वो अपवर्ड आ रही हैं और डाउनवर्ड जा रही हैं. तो इसका मतलब है कि पेशेंट जो है नॉर्मल है. इसके बाद जो है हमारे पास नेक्स्ट आ जाएगा कि इसमें जो देखिए हमारे पास एपिसिस ऑफ बीट. इसके बाद आ जाएगी मूवमेंट ऑफ चेस्ट. तो जो मूवमेंट ऑफ चेस्ट है उसको चेक करने का जो पैटर्न है वो ये होगा कि उसमें जो पेशेंट का जो चेस्ट है चेस्ट से लोअर जो है उसका फिगर से जो लोअर है और उसके एब्डोमेन के ऊपर जो अपने हैंड्स रखेंगे और उसके बाद हम इस तरह चेक करते हैं. पेशेंट्स को अब हम कहेंगे कि ये इंस्पायर करें, सांस लें, एक्सपायर करें. अच्छा. जिस तरह के ये अभी जो पेशेंट है ये सांस इंस्पायर किया और एक्सपायर किया तो इसके दौरान जो है पेशेंट के जब इंस्पायर और एक्सपायर के दौरान जो है हमारे दोनों थंब्स जो थे वो दोनों अपवर्ड आ रहे थे. अगर पेशेंट के इंस्पायर और एक्सपायर के दरमियान अगर हमारा एक थंब अपवर्ड जा रहा होता या दूसरा उसकी बॉडी पर टच हो रहा था तो इसका मतलब ये था कि पेशेंट को जो है कोई ना कोई अपना
पैथोलॉजिस्ट चल रही है, वो डिजीज़ है पेशेंट को अंदर लंग्स की। तो इसके बाद जो है मेरे पास नेक्स्ट आ जाएगा मेजरमेंट ऑफ चेस्ट। तो मेजरमेंट ऑफ चेस्ट है वो हम इस तरह हम चेक करते हैं, इसको जो है पीछे हमें जो मूवमेंट ऑफ चेस्ट थी उसको हम जो है अपवर्ड और बैक साइड से भी चेक कर सकते हैं। इसके बाद आ जाएगी हमारे पास मेजरमेंट ऑफ चेस्ट। तो मेजरमेंट ऑफ चेस्ट जो है वो हम इसको मेजरिंग टेप के ज़रिए वो मेजर करते हैं। तो उसमें जो है पेशेंट जो मेजरिंग टेप लेंगे, मेजरिंग टेप लेके पेशेंट की जो है फिगर से जो लोअर है उसकी चेस्ट पे जाएंगे और पेशेंट को जो है कहेंगे वो इंस्पायर करें। तो जब वो इंस्पायर करेगा और उसके दरमियान इंस्पायर के दौरान जो है वो मेजरिंग टेप के ज़रिए उसकी वो वैल्यू लेंगे और वो होगी जो है। उसके बाद हम पेशेंट को कहेंगे कि पहले इंस्पायर करेगा फिर एक्सपायर करेगा सांस जो है वो। तो उसके दौरान जो है उसकी जो वैल्यू होगी, अगर वो नॉर्मल वैल्यू जो होगी वो हमारी 5 सेंटीमीटर होगी। अगर 5 सेंटीमीटर नॉर्मल है या इससे ज़्यादा होगी तो वो नॉर्मल होगी। अगर 2 सेंटीमीटर या उससे कम होगी तो इसका मतलब है कि ये पेशेंट जो है अब नॉर्मल है। तो इसके अंदर कोई ना कोई जो है पेशेंट के अंदर पैथोलॉजीज चल रही है, अब नॉर्मलिटी है, फिब्रोसिस हो सकता है, इसको ब्रोंकिटाइसिस हो सकता है और ये सब जो है इसके अंदर पैथोलॉजीज चल रही होती हैं। ये कोई इन्फ्लेमेशन हो सकती है या कोई अबनॉर्मलिटी है पेशेंट के अंदर, अगर ये 2 सेंटीमीटर से कम वैल्यू आएगी इसका जो डिफरेंस होगा। तो इसके बाद ये है कि हमारा ये एक नॉर्मल पेशेंट थे, इस वजह से जो है इनके अंदर किस तरह की। मेरा जो नेक्स्ट टॉपिक था वो अस्कल्टेशन थी रेस्पिरेटरी सिस्टम की। तो इसका अस्कल्टेशन के अंदर जो है वो हम स्टेथोस्कोप को यूज़ करते हैं। तो जो स्टेथोस्कोप है उसमें जो है हम जो ब्रीथिंग साउंड है उसको हेयर करने के लिए जो है वो हम स्टेथोस्कोप इस्तेमाल करते हैं। जो साउंड को होते हैं वो इसमें जो साउंड्स होते हैं वो वोकल साउंड्स भी हो सकते हैं और एंड साउंड भी हो सकते हैं। तो इसमें जो हम जो है ब्रीथिंग के जो साउंड्स हैं उनको 3 मेथड के ज़रिए हम हेयर करते हैं। 3 मेथड के ज़रिए हम हेयर कर सकते हैं, इंटीरियर साइड से, पोस्टीरियर साइड से और लेटरल साइड से। तो इंटीरियर, पोस्टीरियर और लेटरल साइड से जो इंटीरियर फर्स्ट इसमें आ जाएगा हमारे पास इंटीरियर साइड। तो इंटीरियर साइड आ जाएगी स्टेथोस्कोप जो है। इंटीरियर साइड में जो पेशेंट की जो क्लेविकल है, बिलो द क्लेविकल जो है 6 जो रिब होगी वहाँ से पेशेंट को कहेंगे कि वो इंस्पायर करे और स्टेथोस्कोप वहाँ पे प्रेस करेंगे और पेशेंट को कहेंगे कि वो इंस्पायर करे। तो ये हम स्टेथोस्कोप के ज़रिए इस तरह चेक करेंगे। अच्छा, तो ये पेशेंट को जो है हम कहेंगे ये 6 रिब पे जाएंगे और पेशेंट को कहेंगे आप सांस ले लें, अभी छोड़े सांस को, दोबारा लें। ठीक है, ये हमने पेशेंट की जो है इसमें इंटीरियर साइड से जो हमने वो चेक किया इसकी ब्रीथिंग साउंड्स को। और इसमें ये था कि जब पेशेंट ने इंस्पायर किया और इसके इंस्पायर के दौरान जो है वो जो साउंड्स हमने हेयर किए हैं इसको हम स्टेथोस्कोप के ज़रिए जो है हेयर करते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट आ जाता है कि इसमें इंटेंसिटी जो है इसमें पेशेंट के पास जो है कोई इस तरह के एडिट साउंड नहीं थे क्योंकि ये नॉर्मल पेशेंट थे। इसके बाद हम करेंगे इंटेंसिटी और इसके करैक्टर को। तो इंटेंसिटी में जो है वो हम चेक करते हैं वोकल कॉर्ड्स जो डैमेज होते हैं, साउंड्स होते हैं। तो सपोज करते हैं कि सपोज करते हैं कि पेशेंट के पास जो है सपोज के पेशेंट को जो है कोई लंग डिजीज़ है या उसको जो है एम्फाइसीमा है या ब्रोंकिटाइसिस है या पल्मोनरी फ्यूरियन है, तो इसमें जो है इंटेंसिटी जो है डिमिनिश हो जाएगी। तो इसके बाद जो है हमारे पास करैक्टर आ जाएगा। तो करैक्टर के अंदर जो है डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रीथिंग होती है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रीथिंग के अंदर जो है इसमें जो वेजिकुलर ब्रीथिंग होती है, ब्रोंकियल ब्रीथिंग होती है, वेजिकुलर ब्रोंकियल ब्रीथिंग होती है। तो इसमें जो वेजिकुलर ब्रीथिंग होती है उसमें इंस्पायरेशन जो है लाउडर होगी और एक्सपायरेशन जो है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में। तो इसमें जो साउंड्स होते हैं वो रसलिंग साउंड्स होते हैं। तो रसलिंग साउंड्स होते हैं। इसके बाद जो है हमारे पास आ जाएगा ब्रोंकियल ब्रीथिंग। तो इसमें जो है एक्सपायरेशन जो है लाउडर होगी और इंस्पायरेशन जो है वो इंस्पायरेशन है वो साउंड जो है इंस्पायरेशन कम होगी और
देन जो है एक्सपायरेशन के। तो और इसमें जो ब्लोइंग साउंड होगा, तो इसके बाद आ जाता है हमारे पास वेजिकुलो ब्रोंकियल ब्रीथिंग। तो वेजिकुलो ब्रोंकियल ब्रीथिंग में जो है इंस्पायरेशन होगी इसकी ब्रोंकियाई में, फिर और एक्सपायरेशन होगी इसके अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में। और इसमें जो एडिट साउंड्स जो ब्रीथिंग है वो एब्स्ट्रक्ट हो जाएंगे, और ये जो है रसलिंग साउंड्स देंगे और एडिट साउंड्स देंगे। इसके बाद जो है ब्रोंकिटाइसिस जो और वोकल कॉर्ड्स जो है और बबलिंग साउंड्स और इंटरप्टेड क्रैकलिंग जो साउंड्स है, इसके ज़रिए जो है पास हो जाते हैं वेजिकुलो ब्रोंकियल ब्रीथिंग के अंदर। तो ये था हमारे पास टॉपिक पल्पेशन एंड अस्कल्टेशन ऑफ रिस्पायरेटरी सिस्टम। थैंक यू। My next topic is inspection and auscultation of the heart. तो फर्स्ट जो है हम इंस्पेक्शन करवाएंगे हार्ट की। तो इंस्पेक्शन के लिए जो है जो पहले जो है हम पेशेंट को जो है लाइन पोजीशन में लिटाएंगे, स्पाइन पोजीशन में, और इसके बाद जो है हम उसकी जो है इंस्पेक्शन करवाएंगे। तो इसकी जो है पेशेंट को चेक करने के लिए इसकी बल्जिंग, डिफॉर्मिटी और प्रोमिनेंट वेन जो है और सुपीरियर वेना केवा जो है ऑब्स्ट्रक्शन, वो चेक करेंगे। और इसमें देखेंगे कि पेशेंट की कोई पहले कार्डिक सर्जरी वगैरह तो नहीं हुई, ठीक है। इसके बाद जो है हम उसकी जो नेक की वेन है उसको, नेक की वेन को जो चेक करेंगे, और उससे जो है हमें पता चलेगा कि पेशेंट को जो है हार्ट का प्रॉब्लम नहीं है, हार्ट का प्रॉब्लम तो नहीं है। इसके बाद जो है लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस आ जाएगी, उसमें जो हम चेक करेंगे पल्मोनरी आर्टरी की डायलेशन को कि वो तो नहीं उसमें हुई। इसके बाद जो है हमारे पास राइट साइड जो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है उसको चेक करेंगे कि उसके अंदर जो है एनोरिज्म तो नहीं हुई, उसके अंदर एनोरिज्म को चेक करेंगे। इसके बाद जो है हमारे पास है एपीगैस्ट्रिक में जो है वो, इसके बाद जो है हमारे पास एपिगैस्ट्रिक आएगी, उसमें जो है हम रिगर्जिटेशन चेक करेंगे, और उसके में जो है जो रिगर्जिटेशन है उसकी जो काउज होती है वो रोमैटिक फीवर होती है। इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट टॉपिक है वो है अस्कल्टेशन। तो अस्कल्टेशन जो है ये मेरा सेकंड पॉइंट है। इसमें अस्कल्टेशन हार्ट के अंदर एग्जामिनेशन के लिए, तो इसमें जो है हार्ट के 4 वाल्व्स होते हैं, और इसमें जो फर्स्ट जो है उसमें हम साउंड को चेक करते हैं, मर्मर चेक करते हैं, और हीलिंग जो है उसको चेक कर रहे होते हैं। तो इसमें जो मिट्रल स्टेनोसिस जो है इसमें स्वेयर हो जाती है, और इसमें हीलिंग भी होती है। नेक्स्ट इसमें है हमारे पास हार्ट के जो है 4 वाल्व्स होते हैं। तो हार्ट के जो 4 वाल्व्स होते हैं उसमें जो फर्स्ट होता है वो हमारे पास होता है अयोर्टिक। अयोर्टिक की जो लोकेशन है वो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में होती है, और इसमें जो राइट साइड जो बॉडी ऑफ स्टर्नम पे होती है। और इसमें जो सेकंड जो हमारे पास जो वाल्व होता है वो पल्मोनरी होता है, उसकी लोकेशन जो है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में होती है और लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम में होती है। इसके बाद जो है हमारे पास ट्राइकस्पिड आ जाता है। तो ट्राइकस्पिड की जो लोकेशन है वो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होती है, और इस जो है राइट बॉर्डर ऑफ द स्टर्नम पे होती है। और फोर्थ जो पॉइंट है इसमें विट्रल वाल्व है। तो जो विट्रल वाल्व है जो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होती है और लेफ्ट बॉर्डर ऑफ द स्टर्नम पे होती है अलोंग विद मिड क्लेविकुलर लाइन में। तो जो इसमें वाल्व है, जो वाल्व को एग्जामिनेशन जो है अस्कल्टेट करेंगे, तो वो कुछ हम इस तरह करेंगे। इसमें जो हमारे पास फर्स्ट है अयोर्टिक वाल्व, तो उसकी जो हमने बताया था कि लोकेशन है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में, तो उसको जो है बॉर्डर लाइन ऑफ स्टर्नम पे हम इस तरह चेक करेंगे राइट साइड पे। ये था हमारे पास जो फर्स्ट वाल्व था इसका अयोर्टिक का, उसको हमने इस तरह चेक करना है। इसके बाद आ जाएगा हमारे पास पल्मोनरी वाल्व। तो पल्मोनरी वाल्व जो है उसको जो हम है सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे लेफ्ट साइड पे हम चेक करेंगे, तो वो कुछ इस तरह है। ठीक है। इसके बाद जो मेरे पास थर्ड था इसमें ट्राइकस्पिड वाल्व। तो ये ट्राइकस्पिड जो था फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में था। तो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे जो है हम इसको राइट साइड पे जो है बॉडी ऑफ स्टर्नम पे चेक करेंगे, राइट बॉर्डर पे। इसके बाद जो है मेरे पास फोर्थ इसमें वाल्व था मिट्रल वाल्व। तो मिट्रल वाल्व जो था उसको हमने फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे चेक करना था, लेफ्ट बॉर्डर ऑफ द स्टर्नम पे, और जो है क्लेविकुलर लाइन जो है उसके मिड के दरमियान, मिड में। तो ये हम इस तरह चेक करेंगे लेफ्ट साइड से।
ठीक है, तो ये थी हमारे पास अस्कल्टेशन ऑफ द हार्ट। तो ये मेरा जो टॉपिक था इसमें हार्ट का, इसमें एग्जामिनेशन जो थी वो कवर हुई है। थैंक यू।